निवेदन तो केवल इतना ही है महाराज कि युद्ध में विजय के पश्चात प्रसन्नजीत ने शाक्य राजाओं को युद्ध खर्च देने की बात कही थी, परंतु प्रसन्नजीत अभी तक चुप है और अब तो युवराज भी चले गए। युद्ध में हथियारों के निर्माण में हमारे राजकोष को भारी हानि पहुंची है महाराज, और अब तो स्थिति यह है कि राजकोष में आपातकाल के लिए भी धन नहीं बचा। आप चिंता न करें, आप मंत्री उदयन से मिलकर आवश्यक धन राजकोष से ले ले। युवराज सिद्धार्थ आते ही हम प्रसन्नजीत से बात करेंगे। एक प्रश्न है महाराज शुद्धोधन, यदि प्रसन्नजीत ने युद्ध खर्च देने से मना कर दिया तो हम महाकौशल से बात करेंगे। वो न्याय प्रिय राजा है और प्रसन्नजीत उनकी बात टाल नहीं सकता। तुमने कुछ सुना कुप? क्या? किसी बालक के रोने की आवाज। हाँ, सुनो, देखो तो वहाँ कौन रो रहा है। छोटा सा बालक है अशोक भाई। क्या हुआ? कौन हो तुम और क्यों रो रहे हो? क्या नाम है तुम्हारा? मैं दारू, हमारा भाई है ना भाई, इतना बड़ा। हाँ, क्या हुआ तुम्हारे भाई को? उसे राज के सैनिक ले गए। सैनिक? सैनिक क्यों ले गए उसे? उसे काला जुआर था। तो उसे वैद्यराज के पास लेके गए होंगे। ना ना, उसे नई नगरी ले गए। नई नगरी? युवराज को नई नगरी के बारे में ज्ञात हो गया तो अनर्थ हो जाएगा। लगता है डर गया होगा। हमें शीघ्र ही इसके माता पिता के पास जाना चाहिए। आपका घर कहाँ है? उधर। क्या तुम चलोगे? हाँ हाँ, क्यों नहीं, अवश्य। परंतु इस अंधेरे में अनजान जंगल से जाना उचित न होगा युवराज। आज हम दारुन को भोजन कराकर यहीं सुला लेते हैं आर्य। प्रातःकाल हम तुम्हारे साथ तुम्हारे घर चलेंगे। क्यों, सही कहा ना हमने? हाँ। अगले वीडियो में देखिए, सिद्धार्थ गौतम ने पहली बार अपने राज्य में गरीबी, भुखमरी, लाचारी देखी। सिद्धार्थ गौतम का मन दुखी।